दोस्तों, आज हम अपने ट्रैक्टर टोचन किंग में न्यू मोस्टर टायर लगवाएंगे। फिर हम अपनी बुलेट को लेकर सलीम भाई की मोडिफाइड गैरेज पर आए तो सलीम भाई बोलने लगा कि आज काम हो जाएगा। और फिर हम अपने टोचन किंग को लेकर सलीम भाई की मॉडिफाइड गैरेज पर पहुंचे। फिर वे ट्रैक्टर को अंदर ले गए और अपने टोचन किंग पर काम चालू हो गया। फाइनल लुक देखने से पहले अगर आप भी निशु के फैन हैं तो चैनल सब्सक्राइब करो। और फाइनली 2 घंटे की मेहनत के बाद अपना ट्रैक्टर रेडी था और फिर हम अपने ट्रैक्टर को खेत पर टोचन करने ले गए।